नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो इजोल कप लोजेंजेस का रिव्यू। इजोल कप लोजेंजेस बहुत फेमस है अपने गुणों के कारण। यह गले की खराश से राहत पाने के लिए और कफ से आराम देने के लिए बहुत उपयोगी है। यह कंप्लीटली आयुर्वेदिक है। यह सीडर रेमेडीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये 4 लोजेंजेस रेड कलर की आकर्षक कार्टून में आती है। ऐसी आती है लोजेंजेस। ये लोगो देखिए यहाँ पे। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल इजोल कप लोजेंजेस खरीदा है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें पुदीना सत्व, यष्टि मधु, तुलसी, शुंठी और दालचीनी। यह एक्सीलेंट कंपोजिशन है। इसमें पाया जाने वाला तुलसी बेस्ट एंटीटोसिव है। शुंठी कफ को बाहर निकालने के लिए उत्तम है। यष्टि मधु थ्रोट कंजेशन से राहत देता है। पुदीना सत्व ठंडक देता है। यह बेस्ट काउंटर इरिटेंट है। दालचीनी नसल पैसेज और साइनस को साफ करता है और सांस लेने की दिक्कत को दूर करता है। मुझे आयुर्वेदिक फॉर्मूला बहुत पसंद आया दोस्तों। इसका फ्लेवर एक्सीलेंट है। सभी इसे पसंद करते हैं। ये लोजेंसेस दिन में से 3 या 4 बार चूज सकते हो। ये सेफ है, इफेक्टिव है, सस्ता भी है। इसकी कीमत है सिर्फ 10 रुपीज फॉर 4 लोजेंजेस। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, ये चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।